खुश खांसी के लिए कोई दवाई नहीं, अपने घर में खुद दवाई बनाओ। 1 गिलास पानी लो, उसमें 10 बादाम डालो, 10 छुहारे डालो, 1 चम्मच हल्दी डालो और 2 चम्मच गुड़ मिलाओ। इसको पहले उबाल लो, अगर रात को भिगोया है सुबह इसको ग्राइंड करो, बादाम का छिलका उतारो, खजूर की गुठली निकालो, उसी के अंदर ग्राइंड कर लो। इसको चूल्हे पे रख के पका लो। जब आप इसको पकाओ, इसमें 2-3 चम्मच आप उसमें अदरक का रस, थोड़ी सी काली मिर्च, ये भी इसके अंदर ऐड कर दो। 1 गिलास को इतना पकाओ ये पौना रह जाए, ठंडा करो। 1 चाय का चम्मच मुंह में रख के इसको चूसो। हर 3-3 घंटे के बाद 100% खांसी ठीक होती है। अगर इससे आसान करना चाहते हो, सिंपल गुड़ लो, गुड़ उसको चूल्हे पे रख के उसमें थोड़ा सा पानी डालो, गुड़ उसको पकाओ, उसमें सिंपल अदरक का रस निकालो, उसके अंदर ऐड करो, थोड़ी सी काली मिर्च लो, उसके अंदर ऐड करो, उसको अच्छी तरह बना के ठंडा करके उसकी छोटी छोटी क्यूब्स बना के उसको मुंह में डाल के चूसो। ये खांसी का बेहतरीन इलाज है। इससे आसान करना चाहते हो, शहद लो, उसमें जरा सा अदरक लाओ, मिक्स करो, उसको चाट लो। शहद लो, उसमें काली मिर्च डालो, उसको चाट लो। शहद लो, उसमें प्याज का रस निकालो, मिक्स करो, उसको चाट लो। तो ये खुश खांसी का बेहतरीन इलाज है।